try, guys. So I think yesterday's ugly pattern came in the market today. So let's see what can happen tomorrow in the market. So tomorrow, technically, we'll see first. Technically, kya lag raha hai? So technically, there is a white CPR in Nifty. 2788 and nearby, yes, it's a white CPR. So again, Nifty can cry tomorrow. That's what I feel. Maybe chances are there. Kal bhi Nifty roega. So the first candle logic-wise, the first candle logic. So the first candle opens somewhere over here. If it doesn't break R1, it will go back to the CPR. The first candle is opening somewhere over here. If it doesn't break previous day low line, it will go back to the CPR. So remember, guys, this is a technical logic because maybe I'm recording the video. Main bhul jaunga morning mein kya hua. So just remember that. Because morning mein stream mein gardi jyada rehta hai, so mereko bhi confuse karte the. So this is a technically bhi, wo bhi dhyan mein rakho. Khali shanky kali mat hero banna. So technically this is what I see, and there is a ascending CPR. So ascending CPR matlab kal candle agar iske upar open hota hai, then yeah, chances of maybe, you know, like upar jane ki sambhavna bahut zyada rahega. Means still the rally will continue. Jab tak candle day CPR mein niche nahi aata hai, tab tak rally upar maar sakta hai. That's the logic. Is it clear? So technically wahi hai, kuch zyada nahi hai. CPR ka basic thing hai iske andar, but there are a lot of virgin CPR bante ja raha hai niche. So, कब टपकेगा मालूम नहीं. फिलहाल तो टपकने का मूड नहीं है. कल में भी थोड़ा सा इट विल मेक यू नो लाइक पी वाले को जो भी है उनको थोड़ा खुश करेगा मॉर्निंग. दैट्स व्हाट आई फील. सो द गुड सपोर्ट, दिस इज अ वेरी गुड सपोर्ट राइट नाउ. सो मे बी इफ द कैंडल इज अबाउ दैट 2800 चांसेस आर द 21. ओके, बिकॉज द रीजन द चांसेस बिकॉज BN का इतना रैली मारा है तो हो सकता है सुबह 21 को पाए लागू करके भी गिर सकता है. लाइक दैट द मार्केट कैन डू. That's what I feel in Nifty. So Nifty nothing special, only R1 और उसका logic है. तो ज़्यादा special नहीं है technically. And over here, 47 के नीचे गया. It's a narrow CPR. Tomorrow is a narrow CPR. So tomorrow, first of all, it's a ascending CPR. So if the candle is opening somewhere over here, if the candle opens somewhere over here, so understand that अभी भी rally ऊपर है. अगर candle यहाँ पे open हुआ, समझना कि या द ट्रेंड इज गेटिंग रिवर्स एंड गोइंग डाउन लाइक वाइज. एंड मेजर गेम टुमारो. सो टुमारो यू कैन जस्ट सी दैट यू नो व्हाट इज इट. इट इज अ वन लाइनर CPR. सो इट इज अ वन लाइनर CPR. सेकेंड लॉजिक, प्रीवियस डे हाई लाइन एंड R1 आर क्लोज टू ईच अदर. प्रीवियस डे लू लाइन एंड S1 इज क्लोज टू ईच अदर. वेन एवर दिस सिचुएशन कम देर विल बी अ रैली इन द मार्केट. फॉर वेन द रैली विल हैपन, अगर वो समझना इसके ऊपर ओपन हुआ, if the candle opens above R1 and previous day high line, a big rally can happen. Or if the candle opens below this, a big rally can happen. That's the logic. Got it? Or else, the another logic is, if the candle is opening somewhere over here, matlab abhi previous day low line pe chalu hua, so the logic is, wo previous day high line touch karta hai. Is it clear? Or else, agar yahan pe chalu hua, previous day high line, wo previous day low line touch karega. That's the second logic. एक तो रैली होएगा अगर ऊपर रहेगा, या तो ये सेकेंड लॉजिक है कि R1 तो प्रीवियस से लो लाइन से प्रीवियस से हाईलाइन टच मारेगा तो ऊपर से वाइस वर्सा. और एल्स बेसिक थिंग टेक्निकली, अगर पहला कैंडल यहाँ पे ओपन हो रहा है, इफ इट डजंट ब्रेक प्रीवियस डे लो लाइन एंड S1, फर्स्ट टारगेट इसका 50%, सेकेंड टारगेट इसका 50%. गॉट इट? द सेम लॉजिक, अगर कैंडल यहाँ पे ओपन हुआ, इफ इट डजंट ब्रेक R1, फर्स्ट इज 50% ऑफ CPR and R1, and the second target will be CPR. So that is what when the narrow CPR comes. So narrow CPR mein previous day high line ya R1 ke upar open hua, samana gajab ki tezi aati hai bazaar mein. So that was technically what you can say. And remember that agar candle 47,000 ke niche hai to bearish mode mein kheech sakta hai. Agar wo 47,000 ke upar hai matlab power hai uske paas. The power agar maybe chances are there upar gaya to 47,226 ya 47,541 aur taakat baki hai to. So that is technically. Now shankically what I feel, I'll tell you tomorrow's market. And do comment and let me know. Sahi hai ki galat hai. Jitna comment ban, utna nahi aayega. So tomorrow what I feel is like, aisa. So I'm expecting a, kya bolte isko, inverted nahi. टेढ़ा W पैटर्न. सो टुमारो आई एम एक्सपेक्टिंग अ टेढ़ा W पैटर्न इन द मार्केट.
टेडा डब्ल्यू पैटर्न मीन्स डब्ल्यू इज नॉट यू नो लाइक इन स्ट्रेट यू नो वर्टिकल नहीं है, थोड़ा सा इट इज नॉट इंक्लाइन या डिक्लाइन जो भी है. सो टुमारो आई एम एक्सपेक्टिंग अ टेडा डब्ल्यू पैटर्न इन द मार्केट. स्टिल आई एम टेलिंग यू डोंट ब्लाइंडली फॉलो माई डायग्राम्स, यू हैव टू वॉच आउट बिकॉज अगर मार्केट नहीं चल रहा है ऐसे कोई मूवमेंट दिख गया मॉर्निंग में तो चांसेस है कि उड़ेगा. और एल्स आई एम स्टिल टेलिंग यू जेल बार इज अ मेजर टूल. जेल बार डालो और जेल बार में भी कंफ्यूजन हो रहा है देन यूज 15 मिनट जेल बार टू फाइंड आउट एग्जैक्टली वेयर इट्स गोइंग. 15 मिनट में ज्यादा डिसेंडिंग नहीं मारना चाहिए बस. और डर लगता है देन गो विद द जेल बार विद 30 मिनट टाइम फ्रेम. देखना डिसेंडिंग ज्यादा नहीं मारा ना, डिसेंडिंग ज्यादा मारा तो प्रॉब्लम है, नहीं मारा देन यू आर स्टिल द मार्केट विल गो इन दैट डायरेक्शन ओनली. एंड यूज बलबंडा एरो. सब इतना अच्छा अच्छा टूल है आपके पास. बलबंडा एरो डालो, सीपीआर डालो, सीपीआर का लॉजिक देखो. एंड कुछ नहीं समझता है तो चुपचाप काजू कतरी इफ यू आर गेटिंग टेक एंड लीव द मार्केट. दैट्स व्हाट आई कैन टेल. एंड द सेकंड थिंग टुडेज मार्केट या सुब्रमणि व्हाट एवर द फिगर्स आई एम राइटिंग ऑन दैट लाइव स्क्रोलिंग विच एवर इज गोइंग वो रियल पॉइंट्स है. एंड आई थिंक नोबडी कैन गिव यू दैट पॉइंट्स. सो पीपल विल लाइक थिंक 4,000 पॉइंट 3,000 पॉइंट या इट हैज गिवन. इट्स बिकॉज द मार्केट इज गोइंग इन अ ट्रेंडी मोड. अच्छा मूवमेंट दे रहा है. एंड इफ द मार्केट डजंट गो इन अ ट्रेंडी मोड व्हाट एवर द लेवल्स आई हैव थॉट वो देगा अराउंड 2,000-3,000 पॉइंट वीकली देता है. दैट्स ऑल. गॉट इट. सो दैट्स ऑल फॉर द डेज गाइस. एंड डू कमेंट एंड लेट मी नो व्हाट्स हैपनिंग. इफ योर कमेंट कम्स यू नो लाइक कमेंट आता नहीं है या एनी अदर टॉपिक यू वांट टू लर्न फ्रॉम मी जस्ट लेट मी नो. सो मे बी फ्राइडे या सैटरडे आपको वीडियो मिल जाएगा. एंड अभी भी बोलता हूँ न्यू कमर्स स्टे अवे. कुछ नहीं आता है, 2 महीना चुपचाप 30 रुपीज का इन्वेस्टमेंट करो एंड देन ट्रेड. And don't get excited, नीचे गिरेगा ऊपर गिरेगा. Maybe tomorrow little bit, you know, like people like PEP वाले को थोड़ा कुछ मिलेगा सुबह सुबह. They will be in a happy mode. They will think that is a big drop down. Suddenly a U-turn can happen. So U-turn यहाँ से अगर U-turn होता है कि नहीं this bottom, यहाँ से ऊपर जाता है कि नहीं, for that JP will be the game changer. JP को देखो और मेरा प्रवचन सुनो. So tomorrow is BN expiry. तो प्रीमियम ज्यादा भागेगा नहीं. निफ्टी में वाइट सीपीआर है, निफ्टी कैन क्राई. एंड टुडे 0-1000 मे बी अराउंड 400 पॉइंट. सुब्रमणि. दैट्स ऑल फॉर द डेज गाइस. बाय. सी यू एट टुमारोज मार्केट 9-7. बाय.